दुबई एयर शो में इंडिया का तेजस क्रैश कर गया, जिसमें कि विंग कमांडर नमन शहीद हो गए। और इस क्रैश से पाकिस्तान इंडिया को काफ़ी ज़्यादा ट्रोल कर रहा है, जैसा कि ऐसा सिर्फ इंडिया के साथ ही हुआ है। इससे पहले भी अमेरिका का F-16, F-17, F-22 और F-35 और रसिया की Su-27 और Su-30 सीरीज और इवन एडवांस यूरो फाइटर टाइफून्स को भी क्रैशेस फेस करने पड़े हैं ट्रेनिंग्स और एयर शोज के दौरान। और इस लिस्ट में यूके, यूक्रेन और इटली जैसे कई सारे देश शामिल हैं। और फिर पाकिस्तान के लोगों का इंडिया को ट्रोल करना तो बिल्कुल बनता ही नहीं है, क्योंकि इनके पास जो जेट्स है उनको डिज़ाइन भी चाइना करता है, उनके इंजन्स भी चाइना देता है, उनकी बॉडी भी चाइना ही डिज़ाइन करता है और उनके रेडार सिस्टम भी चाइना ही देता है। बस ये खुद पार्ट्स को मंगाकर असेंबल कर लेते हैं।